तो आप सभी के डिमांड पर हम आ चुके हैं सिटी पार्क। तो हेलो गाइज, वेलकम बैक टू अनदर मिनी व्लॉग। तो 10 रुपए का टिकट लेके हम एंट्री करते हैं पार्क के अंदर एंट्री करते ही आपको मिलेगा एक बहुत बड़ा सा ग्राउंड और आज यहाँ काफी भीड़ था। वैसे पार्क के साइड में एक वाटरफॉल भी है। इसके आगे आपको मिलेगा एक छोटा सा ग्राउंड जिसमें बच्चा लोग के लिए झूला लगा हुआ है। फिर इसके आगे बढ़ते ही आपको मिलेगा देखने के लिए छोटा छोटा रैबिट और खरगोश, और इसी के अपोजिट साइड में है एक छोटा सा पैरट जो पिंजरे में बंद था। आगे बढ़ते ही आपको मिलेगा ये स्टैचू देखने के लिए, और ये किसका स्टैचू है मुझे नहीं पता। अगर आपको पता है तो कमेंट में जरूर बता देना। फिर मैं चली जाती हूँ बैडमिंटन खेलने इन भैया के साथ। बैडमिंटन खेल के मैं काफी थक गई थी तो मैं चली गई झूला झूलने के लिए। बहुत देर मैंने यहाँ झूला झूला और फिर थोड़ी देर रेस्ट किया एंड देन फिर मैं निकल जाती हूँ अपने घर के लिए।